नमस्कार। जैसा कि अभी सर्दियां स्टार्ट होने वाली हैं तो जुकाम, खांसी, गले में दर्द, बुखार होना तो अभी ये नॉर्मल है। तो आज हम बात करेंगे कि इनको हम कैसे रोक सकते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसी चीज बताऊंगा जो आप डेली 1 से 2 खाओगे तो आप इन सारी चीजों से भी बच सकोगे और आपकी इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग बनेगा। डेली 1 से 2 आंवला खाना। इसमें आप कच्चा आंवला भी खा सकते हैं, आंवला की कैंडी होती है वो भी खा सकते हैं, आंवला का मुरब्बा होता है वो भी खा सकते हैं। लेकिन सबसे अच्छा है आप डेली 1 से 2 आंवला सुबह सुबह कच्चा खाएं, वो सबसे ज्यादा आपको फायदा करेगा। इससे आपको बहुत ज्यादा विटामिन सी भी मिलेगा जिससे आपका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग बनेगा। ऐसी जानकारी के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, अकाउंट को फॉलो करें और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए उसके लिए कमेंट करें। थैंक यू।